अगर आप शुगर खाना पूरी तरह छोड़ दें तो क्या होगा? पहला दिन आपके लिए सबसे मुश्किल होगा। आपका दिमाग बार बार मीठा मांगने लगेगा, आपको चिड़चिड़ापन महसूस होगा और शायद सिर में हल्का दर्द भी हो। 7वां दिन अब आपकी शुगर की आदत कम होने लगेगी। आपको दिन भर जो थकान महसूस होती थी वो गायब हो जाएगी। आपकी नींद गहरी हो जाएगी और सुबह उठने पर आप ज्यादा फ्रेश महसूस करोगे। 30 दिन बाद आपका चेहरा बदलने लगेगा, पिंपल्स गायब होने लगेंगे और आपकी स्किन ग्लो करने लगेगी। आपका पेट अंदर जाने लगेगा और वजन अपने आप कम होने लगेगा। 1 साल बाद आपका शरीर पूरी तरह बदल चुका होगा और आपका दिमाग पहले से कहीं ज्यादा तेज और फोकस हो जाएगा।